तो कॉलेज टाइमिंग के बाद मैं और मेरी दोस्त ना घर के लिए निकलते हैं, लेकिन अचानक से बीच में बारिश स्टार्ट हो जाती है। और वर्स्ट पार्ट ये है कि मेरे पास ना उस टाइम पे अम्ब्रेला था ना रेनकोट था। मैं पूरी तरीके से भीग चुकी थी। वैसे मुझे भीगना बहुत पसंद है तो मुझे तो मज़ा ही आ रहा था, लेकिन हाँ, मैं उस टाइम पे अपने आप को जेठालाल से बहुत रिलेट कर पा रही थी। उस बेचारे को भी ना ऐसे ऑटो मिलता नहीं है बारिश के टाइम पे, और मुझे भी नहीं मिल रहा था, ना कोई राइड बुक हो रही थी। मेरी दोस्त ना पूरे टाइम खड़ी रही कि जब तक तुझे ऑटो नहीं मिलता मैं जाऊँगी नहीं। और फाइनली फिर बड़ी मुश्किल से एक ऑटो मिली 15-20 मिनट इंतज़ार करने के बाद। तो हाँ, कॉलेज के बाद का ये रैंडम एडवेंचर मुझे हमेशा याद रहने वाला है। सो बाय।